अस्सलाम वालेकुम। आज नहायत ही खुशी का दिन है बीएम टायर हाउस पे हमारे लिए। आप जानते हैं कि कस्टमर्स हमारे पे ट्रस्ट करते हैं और हमारे से जो टायर है वो वारंटी के साथ लेके जाते हैं। आप देख सकते हैं कि एक रिक्शा ड्राइवर्स का ग्रुप आया था बीएम टायर हाउस पे और इन्होंने अपने रिक्शा के लिए टायर भी लिए और अपने रिक्शा की बैक साइड पे बीएम टायर हाउस की जो फ्लेक्सीज हैं वो भी इन्होंने डलवाई। तो हम इनसे नहायत इनके शुक्रगुजार हैं और आप सब कस्टमर्स के हम शुक्रगुजार हैं जो अपनी ऑटो व्हीकल्स के लिए बीएम टायर हाउस से आला क्वालिटी के टायर ट्यूब 6 माह की वारंटी के साथ सस्ती कीमत में लेके जाते हैं। तो अगर आप भी अपनी ऑटो व्हीकल के लिए टायर लेना चाहते हैं तो आ जाएं बीएम टायर हाउस पर, जो कि कनाल व्यू सोसाइटी है, गेट नंबर 3, मुल्तान रोड और ऑरेंज लाइन ट्रेन के कनाल व्यू स्टेशन के चंद कदम के फासले मौजूद है। आ जाएं और अपनी ऑटो व्हीकल के लिए बेहतरीन टायर लेके जाएं।